हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक इन माय यूट्यूब चैनल। दोस्तों, लास्ट वीडियो हमने डिस्कस किया था हाउ टू असाइन द कॉलम एंड बीम्स, राइट? सो दिस वाज अवर कॉलम एंड बीम। सो सपोज लाइक दिस कॉलम वी हैव, दिस बीम वी हैव एंड स्लैब आल्सो वी हैव। सो हाउ टू पुट द लाइक लोड्स ऑन स्लैब एंड बीम्स एंड कॉलम्स, सो दैट, सॉरी नॉट कॉलम, बीम्स एंड स्लैब। So first of all, try to calculate the load. So if we talk about flow load, so how can we calculate flow load? So flow load is what? Density into thickness. What? Density into thickness. So suppose density is not support actually. Like RCC density is 25 and support is what? Support. Sorry. Thickness is what? Thickness is 0.15 means 150 mm. So 0.15 into 25. What? It came a 3.75. What? 3.75 plus 1 kN floor finish. Total is 4.75. So just assign your 4.75. Assign. Just log. Open this model. Wait. Okay, friends. So first of all, just go to assign and then go to cell load and uniform. And you know, like floor finish, as I said, 1 kN and total load is 4.75. Okay. So 4.75. Then just go to select. Select, and then object type, because this is for what? This is for flows. So just select your flows and then apply. Okay, now next is live load. Live load for commercial building is 4 kN and for residential building is 2 kN. If you don't know, just read IS 875 part 2, okay, for live load. Like I was discussing one video, I just show you that video. So you can understand how to calculate. Actually, I was just like provide on YouTube, just see the just see the video. In that video I was discuss how to calculate dead load and live load. Now next is just go to flow load, and in flow load just go to distributed. Now outer wall is 230 mm and inner wall is 100 mm. So how can we calculate the loads? See, this is my video. Just search on YouTube how to calculate dead and live load for as per IS 875. Now dead load, density into thickness, if like just assume this density into thickness of wall into height minus beam depth. Just see this process. And main wall load is what? Beam depth is different for different things, but like mainly this came 11.2, okay, outer walls, and inner is 4.87. just go and assign this load. So how can we select this? Just always remember, when you go there and just go to similar, and then 1 2 3 4 5 6, just select for outer walls. Okay, this is outer wall, and outer wall is 11.2 because this is 230 mm. okay, so just click and apply. Okay, now the turn is for inner wall. So inner wall, just select 1 2 3 4 5 6, select all the inner walls. तो इस तरीके से हम लोग इजिली इनर वॉल भी लगा देंगे और आउटर वॉल भी लगा देंगे. और आपको ये वीडियो कैसे लग रहे हैं प्लीज़ यार कमेंट करना यहाँ पे नीचे, सो दैट कि हम लोग आगे भी आपको देखिए. इसमें मैं बिंड एंड लाइक सिस्मिक का के लिए नहीं बता रहा हूँ. इफ़ यू वांट बिंड एंड सिस्मिक, आप नीचे कमेंट करिए, सर मुझे बिंड और सिस्मिक कैसे प्रोवाइड करते हैं उसके बारे में भी बताना है. जस्ट अप्लाई, नॉट दिस वन, 4.87, ओके, एंड जस्ट अप्लाई दिस वन मोर, अप्लाई, डन. सो इनर एंड आउटर वॉल हमने इस तरीके से असाइन कर दिया. आफ्टर दिस अब हमको क्या करना है, रन एनालिसिस करना है. बट उससे पहले हमें क्या करना चाहिए, 2-3 कॉलम के साइज़ रख लेने चाहिए, मतलब असाइन करके रख लेने चाहिए. अगर हमारा ये मेन वाला कॉलम साइज़ फेल हुआ तो हमें कौन सी नई कॉलम का साइज़ दे सकते हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट है. क्यों? क्योंकि ज़रूरी नहीं कि आपका हर एक कॉलम जो भी आपने लगाया वो कॉलम पास हो जाए. ओके, सो हमने क्या किया, हमने यहाँ पे कॉलम को लाइक 2-3 कॉलम रख लिया. हमने एक 550 × 550, बिकॉज बड़ी बिल्डिंग है, सो 550 × 650 का हमने कॉलम रख लिया. इसका नाम रख दिया आप सेक 2, या आप जो भी रखना चाहो. मॉडिफाई, क्योंकि जब फेल करेगा, व्हेन इसको फेल, तो यू कैन चेंज द कॉलम ना. ओके ओके, सो इट्स डन. आफ्टर दिस एनालाइज, चेक मॉडल एंड ओके.
Now analyze run analysis. ओके सो हमने इस तरह से एनालिसिस में थोड़ा सा टाइम लेता है. नाउ नेक्स्ट इज डिज़ाइन एंड डिज़ाइन पे जाके कंक्रीट फ्रेम डिज़ाइन. अभी मैं इसके बारे में अलग से डिस्कस करूँगा, रिवाइज प्रेफरेंस क्या होता है, ग्रुप क्या होता है, कॉम्बिनेशन क्या होता है. अभी हमने सिर्फ नॉर्मल बिल्डिंग एक डिज़ाइन किया है जिससे आप इजिली स्टेप सीख सकते हो. और फिर हम इसके बारे में डीप वीडियो भी बनाने वाले हैं जिसमें और भी ज़्यादा अच्छे से आपको क्लियर होगा. जैसे कि मैं इसमें डिटेलिंग बताऊंगा कितने एमएम के बार चाहिए, कितने एमएम के कितने बार चाहिए. अब देखो पहले कोई फेल कर रहा है कि नहीं, तभी चेंज करना पड़ेगा, अदरवाइज हमारा सब कुछ सही है. आई थिंक फेल कर रहा है क्योंकि आप देखिए ये रेड कलर है, ये रेड कलर क्या बता रहा है, ये कि फेल है स्ट्रक्चर. ठीक है, तो हमें क्या करना पड़ेगा, जस्ट गो टू डिज़ाइन एंड एक बार हम देख लेंगे कंक्रीट फ्रेम डिज़ाइन, वेरीफाई ऑनली में पास और फेल, थ्री फेल है. ठीक है, आप उनको सेलेक्ट कर लो, सेलेक्ट डिज़ाइन. और इसीलिए मैंने स्टार्टिंग में क्या किया था, कॉलम्स को चेंज डिज़ाइन सेक्शन पे जाके इनको चेंज कर दीजिए. कॉलम्स एक्स्ट्रा डिफाइन किया था जिससे अगर एक फेल हो तो दूसरा हम लोग पास कर देंगे. इसके बाद डिज़ाइन कंक्रीट फ्रेम डिज़ाइन एंड स्टार डिज़ाइन चेक, फिर से आप स्टार डिज़ाइन चेक कर दीजिए. तो जहाँ तक एक वो पास हो गया होगा जस्ट हमें चेक करना पड़ेगा डिस्प्ले, और अगर फेल हो गया तो आप फिर से वहाँ पर जाके फिर से डिफाइन कर सकते हैं. जस्ट चेक ओनली वन कंक्रीट मेम्बर फेल. एक और मेरे पास कॉलम है एक्स्ट्रा जिसको मैं लगा के देखना चाहूँगा कि फेल होता है कि पास. कंक्रीट फ्रेम डिज़ाइन कुछ नहीं करना है, इजी स्टेप है, यहाँ से लॉक को खोलना है और फिर से एक नया डिफाइन करना है. बट अभी मैं डिफाइन नहीं करने जा रहा हूँ, लाइक मुझे अभी यार और भी काम है तो मुझे थोड़े से जल्दी है. चेंज डिज़ाइन यहाँ पर आपको जाना है और यहाँ पर चेंज डिज़ाइन सेक्शन पर जाना है और एफ से एक वन मेरे पास एक मैंने कॉलम डिफाइन करके रखा था तो ओके कर देंगे. अब क्या देखते हैं इससे क्या पास हो रहा है क्या. कंक्रीट फ्रेम डिज़ाइन एंड स्टार डिज़ाइन चेक. अभी जहाँ तक एक पास हो जाना चाहिए और इस तरीके से आप देखोगे तो वेरीफाई ऑल मेंबर पास. नो अभी ये लाइक इसको और कॉलम के साइज चाहिए तो अभी तो मैं कॉलम या तो डिफाइन करूँ. मेरे पास एक बीम है जो लगाना चाहूँ बट बाय रूल बीम वो लगाना नहीं चाहिए बट मैं लगा रहा हूँ तो आप उसको मत लगाइएगा, आप जाके डिफाइन कर लीजिएगा. मैं देखना चाहूँगा क्या बीम से पास करता है. ओके देखते हैं, अदरवाइज आप जाके वहाँ से डिफाइन कर लीजिए, बहुत इजी स्टेप है. स्टार डिज़ाइन चेक, आई थिंक पास हो गया. जब तक पास ना हो तब तक आपका कुछ भी ओ वाओ थैंक यू. सो इस तरीके से हमारा मेंबर सारे के सारे पास हो गए. और इसमें जो मैंने अभी बीम लगाया कंक्रीट बीम वो बिल्कुल भी गलत है, प्लीज़ आप उस मेथड को मत फॉलो करना, बाकी सारे सही हैं. आप इसको लॉक खोल के फिर से नया डिफाइन करिए और फिर से कॉलम के साइज को दीजिए. ठीक है, इस बार कॉलम का साइज डिफरेंट ले लीजिए. थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग दिस वीडियो, होप यू लाइक दिस गाइस. अगर आपको चाहिए कि इसका डिटेलिंग भी चाहिए आपको, मीन्स ये जो प्लान हमने बनाया है इसका प्रोजेक्ट में कितने एमएम बार कितने लगेंगे उस पर भी वीडियो बनाया जाए तो नीचे कमेंट करिएगा. और अगर आपको समझ में आ रहा है और भी नए टॉपिक लाइक बेंड सेस्मिक पे भी ई टाइप्स वीडियो चाहिए तो प्लीज़ डू कमेंट. थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग दिस वीडियो.